ये टोयोटा लेक्सिस 2012 है। तो जैसे ही एसी चालू करते हैं ऐसे ही आवाज़ आता है। ये किस चीज़ का आवाज़ है? एसी बंद करो, एसी बंद करो। अभी आवाज़ बिल्कुल नहीं है। चालू करो। बंद करो। अभी इसको हम खोलेंगे। जो फॉल्ट है आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। ये टोयोटा बालोन लेक्सिस का कॉमन फॉल्ट है। ये एसी चालू करने के साथ ऐसा ही आवाज़ आता है। हम अभी खोलने वाले हैं, डायग्नोस करेंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। दोस्तों अभी अल्टरनेटर इसका बाहर फेंका है। एसी के साथ कभी भी टोयोटा अवालोन लेक्सिस ये आवाज़ करे तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इसका अल्टरनेटर चेंज करना है। ये कंप्रेसर बिल्कुल सही है, ये भी सही है, सब सही है। कभी भी एसी के साथ साउंड आए तो आपने इसको चेक करना है। आओ दिखाता हूँ। ये अल्टरनेटर है। अभी अल्टरनेटर ऐसा बाजार तो सही लग रहा है, लेकिन इसके पुली में एक कमाल होता है कंपनी की तरफ से। ये एक तरफ घूमता है, एक तरफ रुकता है। जैसा कि हम अभी इसको यहाँ पे पकड़ेंगे, ये दे दो, इधर शाफ्ट को हम पकड़ते हैं। अभी ये देखो दोनों तरफ से नहीं घूमता है, बिल्कुल जाम है। अभी दूसरा पुल अच्छा वाला जो अल्टरनेटर है उसका दिखाते हैं। इसके शाफ्ट को पकड़ा, अभी ये इस तरफ घूमता है फ्री और दूसरी तरफ नहीं घूमता है। अभी इसको ऐसा पकड़ के देखो, ऐसा घूमता है, उस साइड नहीं घूमता है, उस साइड घुमाओ, नहीं घूमता है। तो इसी तरह ये दोनों तरफ से नहीं घूमता है। तो ये पुली इसका ख़राब है। अभी चेंज करेंगे इसका, ये पुली चेंज करेंगे और गाड़ी के अंदर फिक्स करते हैं और साउंड को चेक करेंगे। पुली कैसा खोलेंगे, सबसे पहले इसको निकालेंगे, फिर इसका अंदर स्पेशल टूल्स लगाएंगे, फिर इसको खोलेंगे। थोड़ा इसमें WD-40 देंगे और उसके बाद इसको खोलेंगे। पुली खोलने का तरीका है, इसको थोड़ा उल्टा करके साफ करो, फिर थोड़ा WD इसमें लगाओ, फिर उसके अंदर वो मेरे ख्याल से 19 नंबर एलान की इसमें आता है। 19 है ना। ये डॉक्टर आमिर इलेक्ट्रिशियन। सीधा कर। अभी इसको कुछ टाइम के लिए छोड़ेंगे, 5-6 मिनट के लिए। उसके बाद इसमें टूल्स लगा के एयर गन से खोलेंगे। लेके आओ एयर गन भी लेके आओ, वो क्या नाम है उसका, अब लेके आओ। तो इसका स्पेशल टूल इतना मुश्किल नहीं है। अपने एक एलान की ख़रीदना है 17 नंबर 17 नंबर का। ये 17 mm, ये 17 किधर लिखा है, 17 है, ये 17 है, ये 17 mm। तो उसको आपने काट करना है। ये मैंने खुद काट किया, ये खुद बनाया है। टूल्स भी है लेकिन ये थोड़ा मजबूत रहता है। तो इसको इधर फिक्स करके उसके बाद इसमें 17 का नहीं, 17 का गोट लगा, वो अच्छा रहेगा, ये स्लिप करेगा। 17 का, ये तो 19 का है। गोट भी 17 का लगाओ। 17, ये देखो बिल्कुल ये टाइट आ गया, इसमें स्लिप करने का चांस नहीं है। अभी हम इसको खोलते हैं और दिखाते हैं। हल्का सा जोर, पहले चेक करो लेफ़्ट साइड घूमता है नहीं, इसको चेंज करो मुँह, ऐसा हाथ को बचाओ। ये खुल गया।
ये बिल्कुल टूट गया है, इसका बिल्कुल साथ या नाज हो गया है। ये अल्टरनेटर का बेरिंग चेक करो, इसमें कोई साउंड तो नहीं है। सही है, सही है। थोड़ा बहुत नहीं है, ये कचरा है इसके अंदर, ये टूटा हुआ इसका वास्ता। तो वीडियो यहाँ तक, फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आवाज़ दिखाएंगे कि इसमें आवाज़ है कि नहीं है। यही इसमें मसला था। तो दूसरा पुली लेकर उसको फिक्स करते हैं। अब ये पुली है, ये इसका टूटा हुआ है, ये इसका ब्रांड न्यू लेकिन आफ्टर मार्केट है, चलता है, बिल्कुल ज़बरदस्त चलता है। इसको आपने इसको इस तरह हल्का सा स्ट्रेट करना है, इसको लगाना है और बिल्कुल एक बार सिर्फ इसको गान से टाइट करना है, ज़्यादा नहीं। ये बेल्ट खुद बहुत इसको टाइट करेंगे जब थोड़ा सा हल्का सा बस ये बाद में हुड एडजस्ट होएगा जब गाड़ी चलेगा। अब ये एक तरफ घूमता है, एक तरफ हार्ड है। अभी इसमें वो लगाओ, प्लेट लगाओ, उसका प्लेट लगाओ, बाद में गाड़ी में फिक्स करते हैं और साउंड को चेक करते हैं। दोस्तों अभी देखो, आप लोग देख सकते हैं कोई आवाज़ नहीं है, एसी चालू है, एसी चालू है, कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल ब्रांड न्यू। एक पुली की वजह से इतना साउंड आ रहा था। टोयोटा एवलोन लेक्सिस, ये जिसका इस तरह इंजन हो, जिसमें 2 बैंक हो, इसका अक्सर इसी में मसला आता है। और जिसमें अल्टरनेटर का जो पुली है वो ऑटोमेटिक हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।